हेलो दोस्तों, ये खड़ी मेरी MT-15 की V2 BS6 मॉडल। इसमें से कुछ दिन पहले इसके इंजन से आवाज़ आ रही थी जो कि कुछ ऐसी थी। तो सुना आपने। और इसी साउंड को हम सेट कराने के लिए ले गए थे। मतलब क्या दिक्कत थी क्या नहीं था मुझे नहीं पता, तो मैं इसको लेके गया। तो वहाँ पे जाके गैराज में चेक कराया क्या दिक्कत थी। तो उसके बाद सेट कराने के बाद अब आप इस आवाज़ को सुनो जो कि बिल्कुल भी मतलब अभी तो फिलहाल आ नहीं रही है। बाकी मैं आपको सुना देता हूँ। बाकी इसको सही कराने के लिए टोटल मेरा जो है 12.5 के तक लग गया है इसको सही कराने में। पूरा पूरा 12,500 का खर्चा आया इसका। पता नहीं वो कुछ बोल रहे थे इसमें टाइमिंग चेन और प्लस वेल्व की दिक्कत थी, टैपेड बोलते हैं जिसे। तो ओवरऑल मेरा यही पूरा खर्चा है 12,500 का। तो जो भी आप लोग ये MT लेना चाह रहे हो या ले चुके हो तो कृपया ध्यान से चलाइए और ध्यान से उसको रखिए, क्योंकि ये भले ही ये थोड़ी सस्ती है अपने सेगमेंट के हिसाब से, लेकिन भाई इसके जो पार्ट्स है भाई वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है। तो ध्यान से रखना अपने गाड़ी को, और गाड़ी को गाड़ी की तरह ही चलाना। बाकी बाय।